All right, students, how was your US trip to NASA? Was it good enough? What, Rohan? What happened to Ashrima? Yeah, I heard she had terrible ear pain while landing. Today we will learn that why one of your classmates, Ashima, had terrible ear pain while landing. First of all, note down, this condition is called airplane ear or ear barotrauma. सबसे पहले समझते हैं कि इसको बैरोट्रॉमा क्यों बोला जाता है. ठीक है, बैरो वर्ड जो है वो बार से डिराइव हुआ. बार क्या है? प्रेशर का यूनिट. और ट्रॉमा क्या होता है? ट्रॉमा इज एनी अनप्लीजेंट एक्सपीरियंस, राइट? तो प्रेशर चेंजेस की वजह से होने वाला वो अनप्लीजेंट एक्सपीरियंस जो हमें अपने कानों में फील होता है उसको ईयर बैरोट्रॉमा बोलते हैं. बेटा, नॉर्मल सिचुएशंस में क्या होता है, जो हमारे ईयर में जो मिडल ईयर होता है ना, वहां पे एयर का जो प्रेशर है वो बाहर एटमॉस्फेरिक प्रेशर के बराबर रहता है. देयर इज अ ट्यूब at the back of your nose which is connected to the middle ear called eustachian tube, which is responsible for equalizing the internal and external pressure. और लैंडिंग और टेक ऑफ के समय एयर प्रेशर इतना रैपिडली चेंज होता है that eustachian tube doesn't get enough time to react to bring equalization of pressure. एंड ड्यूरिंग लैंडिंग बाहर का प्रेशर इतनी तेजी से बढ़ता है कि वो हमारे ईयर ड्रम को अंदर की तरफ पुश करता है, कॉजिंग इंटेंस पेन. ओके,